दोस्तों फिर से एक बार हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे पास आज गाड़ी आई है Hyundai की वरना फ्लूडिक के नाम से जानते हैं। 1.6 लीटर पेट्रोल इंजन। इस गाड़ी में मिसफायरिंग का प्रॉब्लम है, अच्छी पिकअप नहीं लेती है और कभी कभी बंद भी पड़ जाती है चलते चलते। आपको मैं गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ किस तरह ये गाड़ी मिसफायर करती है। जब गाड़ी मिसफायर करती है तब इंजन का आरपीएम बढ़ जाता है। ये नॉर्मल है क्योंकि कंप्यूटर एडजस्ट करता है इंजन की स्पीड वाइब्रेशन कम करने के लिए और गाड़ी बंद न पड़ जाए इसलिए। तो इस गाड़ी में ऐसा ही हो चुका है। अभी इसका आरपीएम 1000 तक पहुंचा है और बहुत ही ऊपर नीचे हो रहा है। मिसफायर का आवाज़ मैं आपको साइलेंसर में दिखाता हूँ। आवाज़ से मालूम पड़ता है कि इसमें कितना बुरा मिसफायर है। इसमें फटाके जैसा आवाज़ आ रहा है और साइलेंसर वाइब्रेट भी कर रहा है। पहला हम गाड़ी को स्कैन करके देखेंगे क्या फॉल्ट कोड स्टोर्ड है। ऑटो स्कैन करते हैं। ये गाड़ी हमारी वरना आरबीआई है, जिसको वरना फ्लूडिक के नाम से जानते हैं। 2012 का मॉडल है। इंजन कंट्रोल, रीड ट्रबल कोड्स। इसमें तो कोई ट्रबल कोड नहीं है। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और डाटा स्ट्रीम देखते हैं। इस गाड़ी में एयर बैग की भी लाइट है। थोड़ा एक्सेलरेट करके देखते हैं। बुरी तरह वाइब्रेशन कर रही है। देखो कोई फॉल्ट कोड नहीं है। ऐसी स्थिति में हमको डेटा स्ट्रीम के ऊपर डिपेंड होना पड़ता है। इसमें हम ढूंढेंगे सिलेंडर का कंडीशन, सिलेंडरों का काउंटर क्या बताता है देखेंगे। चारों सिलेंडरों का इंजेक्शन पल्स बराबर है। देखते हैं मिसफायर काउंटर। अभी देखो चेक इंजन लाइट ब्लिंक करने लगी। जब मिसफायर हद से ज़्यादा बढ़ता है तब ये लाइट ब्लिंक करने लगती है। मिसफायर करंट सिलेंडर में तो कुछ भी नहीं है। आगे देखेंगे। ओह यहाँ देखो, यहाँ पे मिसफायर दिखा रहा है। टोटल काउंटर ऑफ एमिशन रेलेवेंट मिसफायर ऑफ सिलेंडर 3। तो सिलेंडर नंबर 3 में मिसफायर है। मिसफायर का काउंटर बढ़ता ही जा रहा है। और नीचे देखो कैटलिस्ट डैमेजिंग मिसफायर। ये मिसफायर का डाटा कह रहा है कि इस मिसफायर से कैटलिस्टिक कन्वर्टर आपका डैमेज हो सकता है। कैटलिस्ट कन्वर्टर ख़राब हो गया तो फ्यूल ट्रिम बेकार होंगे और गाड़ी माइलेज भी नहीं देंगी और चेक इंजन लाइट तो लाइफ टाइम नहीं जाएगी। मिसफायर प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी ठीक करना होता है। इस डेटा को देख के मैं कह सकता हूँ कि इग्निशन कॉइल नहीं तो स्पार्क प्लग में ख़राबी है। फॉल्ट का तो हमको अंदाज़ा लग गया। अब हम फिज़िकली चेक करते हैं। इग्निशन कॉइल और स्पार्क प्लग इस कवर के नीचे है। इस कवर को हटाना होगा। ये है सिलेंडर नंबर 1 2 3। हमारा प्रॉब्लम है इस सिलेंडर में। इग्निशन कॉइल को खोलते हैं। बहुत टाइट है, लगता है कंपनी फिटेड। 14 साल में यहाँ किसी ने हाथ ही नहीं लगाया लगता है मुझे। कॉइल को निकालते हैं बाहर। इसका कपलर मैं खोलता हूँ पहला। इस कॉइल में ऐसी कोई डैमेज नहीं दिख रही है, लेकिन ये इंटरनली ख़राब हो सकता है। स्पार्क प्लग को बाहर निकाल के देखते हैं प्लग का कंडीशन क्या है।
थोड़ा सा येलो हो चुका है, लेकिन उतना ख़राब नहीं है। इनको कभी खोला ही नहीं, फर्स्ट टाइम खोला है। इस कॉइल को मैं अभी सिलेंडर नंबर 4 में डालूँगा और 4 का 3 में डालूँगा। कॉइलों को स्वैप करते हैं। अगर हमारा मिसफायर 3 सिलेंडर में से 4 सिलेंडर में चला गया तो समझने का कॉइल फॉल्टी है। 4 नंबर इग्निशन कॉइल को खोलते हैं। यहाँ इंजन के ऊपर मांजर के बाल पड़े हैं बहुत सारे। ये देखो, शायद मांजर आके बैठते होंगे इंजन के ऊपर रात में। अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। और डेटा स्ट्रीम में चेक करते हैं मिसफायर काउंटर। सिलेंडर नंबर 3 में जो मिसफायर था अभी 4 में चला जाना चाहिए, तो हम समझ लेंगे कि सिलेंडर नंबर 3 का इग्निशन कॉइल ख़राब था। नो DTC। लाइव डेटा में जाते हैं। थोड़ा देर रुकते हैं मिसफायर काउंटर लोड होने तक। ये देखो, मिसफायर काउंटर आया। अभी हमारा मिसफायर 4 में चला गया, तो कंफर्म हुआ इग्निशन कॉइल ही ख़राब है। मिसफायर काउंटर बढ़ता ही जा रहा है। इग्निशन कॉइल के साथ स्पार्क प्लग भी बदल देते हैं, क्योंकि ये 12 साल पुराने हैं। स्पार्क प्लगों में कोई लीकेज है तो भी कॉइल ख़राब हो जाते हैं, और ये इग्निशन कॉइल सस्ते नहीं है, तो हम रिस्क नहीं लेंगे, प्लग भी बदल देंगे। तो दोस्तों, इस गाड़ी में एक एयर बैग की भी लाइट है। अभी एयर बैग लाइट को डायग्नोज करते हैं, किस कारण ये लाइट आ रही है। मिसफायर और एयर बैग फिक्स करने का एस्टिमेट कस्टमर को दे देते हैं। तो एयर बैग में एक DTC है B1382, साइड एयर बैग फ्रंट पैसेंजर रेजिस्टेंस टू हाई। तो हम अभी जाते हैं इसके लाइव डेटा में और चेक करते हैं किस कारण इसका रेजिस्टेंस हाई हो चुका है। ये प्रॉब्लम आता है कभी कभी वायरिंग के कारण, नहीं तो कांटेक्ट प्रॉब्लम, कभी कभी एयर बैग भी ख़राब हो जाता है ओल्ड एज होने के कारण। तो यहाँ पे देखो, ड्राइवर एयर बैग फर्स्ट रेजिस्टेंस 2.78, ड्राइवर साइड एयर बैग रेजिस्टेंस 2.55, और नीचे देखो, ये इम्पोर्टेंट है, पैसेंजर साइड एयर बैग रेजिस्टेंस 7.73। इसका रेजिस्टेंस 3 पट बढ़ गया है, इसके कारण ये कोड आ रहा है। तो देखते हैं किस कारण इसका रेजिस्टेंस इतना हाई हो चुका है। पैसेंजर साइड एयर बैग वहाँ पे है, लिखा है देखो एयर बैग। इस साइड एयर बैग को कर्टेन एयर बैग भी कहते हैं। वहाँ पे सब खोलना होगा और मुझे चेक करना होगा। कस्टमर को मैं एस्टिमेट भेज देता हूँ मिसफायर और एयर बैग फिक्स करने का। कस्टमर अप्रूव करने के बाद रिपेयरिंग का काम चालू करेंगे। यहाँ पे मैंने साइड एयर बैग खोला। ये एयर बैग देखो, इधर से वहाँ तक है, लंबा वाला है, इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। तो फॉल्ट कहाँ था मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ सेंट्रल कंसोल के अंदर एयर बैग का मॉड्यूल है, और मॉड्यूल में 2 कनेक्टर लगे हैं, एक लेफ़्ट साइड में एक राइट साइड में। हमारा जो प्रॉब्लम था लेफ़्ट साइड के कनेक्टर में था। यहाँ थोड़ा दिखना मुश्किल है, कंजेस्टेड एरिया में एयर बैग मॉड्यूल है।
तो मैंने लेफ़्ट साइड का कनेक्टर निकाला और उसके ऊपर WD-40 की स्प्रे की, मॉड्यूल के पिंस के ऊपर भी और कनेक्टर के पिंस के ऊपर भी। सीट पे है WD-40 का कैन और स्प्रे करने के बाद कनेक्टर को 6-7 बार मैंने अंदर डाला बाहर निकाला, अंदर डाला बाहर निकाला। ऐसा करने से पिंस क्लीन हो जाते हैं और हाई रेजिस्टेंस का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। सेंटर कंसोल खोलने के लिए ये सब निकालना पड़ता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। इग्निशन बटन को ऑन करते हैं। अभी एयर बैग लाइट को देखो, चली गई। हमारा एयर बैग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। स्कैनर में देखते हैं अभी एयर बैग का रेजिस्टेंस कितना दिखाता है। अभी DTC को रीड करके देखते हैं तो यहाँ पे देखो हिस्ट्री पे चला गया। प्रॉब्लम सॉल्व होने के बाद DTC हिस्ट्री बन जाते हैं। लाइव डेटा में चेक करते हैं अभी रेजिस्टेंस कितना दिखा रहा है। अभी यहाँ देखो ड्राइवर साइड एयर बैग और उसके नीचे पैसेंजर साइड एयर बैग बराबर रेजिस्टेंस आ गया। 2.59 दिखा रहा है। तो एयर बैग का प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया। मेरे पास स्पार्क प्लग और इग्निशन कॉयल आ गए हैं। कॉयल हीरो कॉयल का है, लगा देते हैं इनको। 3 नंबर इग्निशन कॉयल और सभी स्पार्क प्लग बदल देते हैं। चारों कॉयल बाहर निकाले। अभी स्पार्क प्लगों को खोलते हैं। स्पार्क प्लग बाहर निकालने के लिए पुराना कॉयल को यूज़ करते हैं। इससे अच्छी तरह बाहर आ जाएगा। इस तरह सभी प्लगों को बाहर निकालते हैं। ये चारों पुराने स्पार्क प्लग, ये थोड़े थोड़े येलो हो चुके हैं। 12 साल पुराने हैं, इसलिए मैं इनको बदल रहा हूँ। जब हम नया डालते हैं तब हमेशा साइज़ के ऊपर ध्यान देना चाहिए। सेम साइज़ का होना चाहिए। थोड़ा भी लंबा हो गया तो पिस्टन को टकराएगा। हमारी नए की साइज़ बिल्कुल बराबर है। लगा देते हैं इसको अभी गाड़ी में। सिलेंडर के अंदर डालने के लिए पुराने कॉयल का इस्तेमाल करूँगा। इनको ऊपर से नहीं गिराना चाहिए, इनका पॉइंट हिल जाएगा। पॉइंट हिल गया तो मिसफायर करेगा। अंदर डाल के 2 टर्न घुमा लेते हैं। प्लग अभी लग गया। अभी टाइट कर देते हैं रेंच से। ऐसा करके मैं चारों बिठा दूंगा और आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों चारों स्पार्क प्लग और उनके ऊपर इग्निशन कॉयल भी लगा दिए और ये 3 नंबर कॉयल हमारा नया है, इसका कनेक्टर लगा देते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। बैटरी थोड़ी वीक है। RPM काटा अभी बराबर है। चेक इंजन लाइट आई है और स्टेबल भी है। देखते हैं किस कारण आई है। उससे पहला साइलेंसर में देखते हैं पटाखे जो मार रही थी अभी थम गए हैं कि नहीं। अभी पटाखे बिल्कुल नहीं है, एकदम नॉर्मल आवाज़ है और साइलेंसर में भी वाइब्रेशन बिल्कुल नहीं है। अभी थोड़ा लाइव डेटा में मिसफायर काउंटर देखते हैं। और ये चेक लाइट किस कारण आई है उसको भी देखते हैं। ओह, ये कौन सा DTC भाई? P2127, ये तो पहला नहीं था। एक्सलेटर पोजीशन सेंसर टू सिग्नल सर्किट लो इनपुट, और वो भी एक्टिव है। माय गॉड, ये कौन सी मुसीबत है भाई? ये एक्टिव फॉल्ट कोड दिखा रहा है, पहला क्यों नहीं आया? और इसके बारे में मैंने कस्टमर को बोला भी नहीं क्योंकि ये पहला नहीं था। थोड़ा मिसफायर काउंटर देखते हैं लाइव डेटा में। ये नया फॉल्ट ने तो मेरा सर थोड़ा आउट कर दिया। एक्सलेटर सिग्नल लो मतलब ये एक्सलेटर पेडल का ही प्रॉब्लम होता है।
देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ अभी लाइव डाटा में देखो मिसफायर काउंट एक भी नहीं है, 0 है सभी। तो हमारा मिसफायर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों रात के 1 बज चुके हैं और मुझे घर से फ़ोन भी आया, कल सुबह कस्टमर गाड़ी लेने को आएगा। मैंने ये एक्सीलेटर पेडल लाइव डाटा देख के निकाल दिया, रिकॉर्ड करना भूल गया क्योंकि थोड़ा टेंशन में था, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। ACC पेडल को मैंने खोला, इसके अंदर जो ट्रैक दिख रहे हैं ये पोटेंशियोमीटर ट्रैक है, इनका हम रेजिस्टेंस चेक करेंगे। यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ सेम रेजिस्टेंस आना चाहिए। इस ट्रैक का देखो 81.5 ओम रेजिस्टेंस है और दूसरे ट्रैक का दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो 0 रेजिस्टेंस, ये ओपन है। यही हमारा प्रॉब्लम है जिसका DTC बन रहा है। ये ट्रैक देखो पूरा गल चुका है, इसमें कट पड़े हैं। ये आज एक ही दिन का काम नहीं है, बहुत पहले से हो रहा था और अनलकीली मेरे पास आने के बाद ही ये ऐसा हुआ। इस कटे हुए ट्रैक को मैंने कॉपर का एक जंपर लगा दिया, आप देख सकते हैं, जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ से यहाँ तक जंपर लगा दिया। अभी इसका रेजिस्टेंस चेक करेंगे। तो रेजिस्टेंस देखो 794 ओम, 794 यानी 80 ओम के आसपास, और दूसरा भी देखो 80 ओम्स के आसपास। लगता है हमारा काम बन गया। यहाँ पे मैंने डायग्राम निकाला था, 2 जगह 3.3 वोल्ट, 2 जगह सिग्नल, 2 जगह ग्राउंड। सिग्नल 2 मिसिंग था। अभी लगा के देखते हैं गाड़ी में, फ़िलहाल टेम्पररी लगाया है मैंने। काम बन गया तो इसको बराबर टाइट करेंगे। स्कैनर से DTC पहला हम चेक करेंगे, स्ट्रिप बन चुका है या स्टिल एक्टिव है। यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है, इसको हम क्लियर करके देखेंगे। क्लियर हो गया, कोई DTC नहीं है अभी, गुड। अभी स्टार्ट करके देखते हैं। स्टार्ट करके और एक बार DTC चेक करते हैं। तो देखो कोई DTC नहीं है। अब लाइव डाटा में सिग्नल 2 का वैल्यू चेक करेंगे। अभी बराबर एक्सेलरेट कर रही है, पहला अटकने जैसा महसूस होता था। एक्सेलेटर पेडल पोजीशन के PIDs को लेते हैं। यहाँ पे पेडल पोजीशन सेंसर 1, पेडल पोजीशन सेंसर 2, और यहाँ पे देखो नंबर 2 0.38 वोल्ट और 4 नंबर जो अभी 0.2 दिखा रहे हैं, ये दोनों वैल्यू पहला दिखाई नहीं दे रहे थे, अभी बराबर दिखा रहे हैं, जिनको मैं पहला शूट करना भूल गया था। दोस्तों ये गाड़ी अभी बिल्कुल ठीक हो गई है। एक्सेलेटर पैडल रिपेयर करने का चार्जेस मैं कस्टमर से नहीं लूँगा क्योंकि इसका एस्टिमेट मैंने कस्टमर को नहीं दिया था, ये प्रॉब्लम बाद में आया। लेकिन कस्टमर को बताऊँगा ज़रूर क्योंकि आगे एक्सेलेटर पैडल ख़राब हो गया तो इसको बदलना होगा। मैं कस्टमर के पास एकदम ट्रांसपेरेंट रहना चाहता हूँ। हम कस्टमर से दगा नहीं करते हैं। अगर एक्सेलेटर पैडल को बदलना पड़ता तो मेरे पैसों से ही बदलता मैं, अगर कस्टमर को बोला तो बहस हो सकती थी। तो दोस्तों आप लोग क्या करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए नीचे। अभी रात बहुत हो चुकी है, मैं गाड़ी को रखता हूँ अभी और कल सुबह आके स्टार्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों ये दूसरे दिन सुबह है, अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो गाड़ी बिल्कुल ही नॉर्मल स्टार्ट हो चुकी है और कोई माल फंक्शन की लाइट नहीं है डेस्क पे। अभी कस्टमर गाड़ी को लेने को आएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक दे दीजिए। सभी नए व्यूअर्स को एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब्सक्राइब बटन को थोड़ा टच कर दीजिए, पैसे नहीं लगते हैं, बिल्कुल फ्री है। जल्दी ही मिलेंगे दूसरे वीडियो में और देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।